वाक्यांशों के लिए एक शब्द अन्य से संबंध न रखने वाला अनन्य होता है। वह कवि जो तत्क्षण कविता कर सके उसे आशु कवि कहते हैं। कही हुई बात को बार बार कहना पुनरुक्त या पिष्टपेषण कहलाता है। जो आसानी से प्राप्त किया जा सके उसे सुलभ कहते हैं। समान रूप से ठंडा और गर्म समशीतोष्ण कहलाता है। जो छाती के बल गमन करता है उसे जर उरग कहते हैं। जिस समय बड़ी मुश्किल में भिक्षा मिलती है उसे दुर्भिक्ष कहते हैं। किसी के पास रखी हुई दूसरी वस्तु धरोहर कहलाती है। जिस पर विश्वास किया गया उसे विश्वसनीय कहते हैं। जो दायर मुकदमे का बचाव करे उसे प्रतिवादी कहते हैं। जो पहले कभी नहीं सुना गया उसे अश्रुतपूर्व या अनसुना कहते हैं। जो स्मरण करने योग्य है उसे स्मरणीय कहते हैं। जो इंद्रियों के ज्ञान के परे हो उसे इंद्रियातीत या अतीन्द्रिय कहते हैं। जो मुश्किल से प्राप्त हो उसे दुष्प्राप्य कहते हैं। जिसकी बाहें अधिक लंबी हो उसे प्रलंब बाहु या दीर्घ बाहु कहते हैं। गुरु के समीप रहने वाले विद्यार्थी को अंतेवासी कहते हैं। जिस पर आक्रमण हुआ हो उसे आक्रांत कहते हैं। जिसमें युद्ध करने की इच्छा हो उसे युयुत्सु कहते हैं। उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति को रिक्त कहते हैं। जिसकी माप तोल ना हो सके उसे परिमेय कहते हैं। खाद्य सामग्री जो यात्रा के समय रास्ते में हो उसे पाथेय कहते हैं। खाद्य सामग्री जो यात्रा के समय रास्ते में उपयोग के लिए दी जाती है उसे पाथेय कहते हैं। आधी रात का समय निशीथ कहलाता है। जिसके पास कुछ ना उसे अकिंचन कहते हैं। जिसे बुलाया ना गया हो उसे अनाहुत कहते हैं। मोक्ष की इच्छा रखने वाला मुमुक्षु कहलाता है। रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान नेपथ्य कहलाता है। हवन में जलाने वाली लकड़ी समिधा कहलाती है। दिशाएं हो जिनकी वस्त्र उसे दिगंबर कहते हैं। जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो उसे कानीन कहते हैं। पेट की अग्नि को जठराग्नि कहते हैं। जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके उसे असूर्य पश्या कहते हैं। जो युद्ध में स्थिर रहता है उसे युधिष्ठिर कहते हैं। जो हमेशा रहने वाला उसे शाश्वत कहते हैं। जिस पुरुष की पत्नी साथ नहीं उसे विपत्नीक कहते हैं। जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों उसे अपत कहते हैं। तैरने की इच्छा को तितीर्षा कहते हैं। हाथी की पीठ पर रखे जाने वाले को हौदा कहते हैं। जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध न किया जा सके अप्रमेय कहते हैं। उपनिवेश से संबंध हो जिसका उसे औपनिवेशिक कहते हैं। रनिवास